चलिए सीधे मुद्दे पर आते हैं। इस वक्त अफ्रीका में एक ऐसी ग्लोबल इमरजेंसी पनप रही है जिसने पूरी दुनिया की नींद उड़ा दी है। एक बेहद खतरनाक वायरस। और सबसे डरावनी बात पता है क्या है? इसका कोई इलाज या वैक्सीन अभी तक नहीं बनी है। तो आज के इस एक्सप्लेनर में चलिए समझते हैं कि आखिर ग्राउंड जीरो पर हो क्या रहा है और ये इतना बड़ा खतरा क्यों है। बात है मई 2026 की। एक ऐसा जानलेवा वायरस तेजी से फैल रहा है जिसे रोकने की ताकत फिलहाल हमारी मेडिकल साइंस के पास नहीं है। हालात इतने खराब हैं कि हेल्थ वर्कर्स और मरीज बहुत तेजी से अपनी जान गंवा रहे हैं। कई बार तो कॉन्टैक्ट ट्रेसर्स के पहुंचने से पहले ही इन्फेक्शन बहुत आगे निकल चुका होता है। लेवल 3। अब ये कोई आम नंबर नहीं है। यूनाइटेड स्टेट्स सीडीसी ने अपनी सबसे हाई लेवल ट्रैवल वार्निंग जारी कर दी है। और तो और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन यानी WHO ने भी इसको दुनिया की सबसे बड़ी हेल्थ इमरजेंसीज में से एक घोषित कर दिया है। इस लेवल की वार्निंग का सीधा मतलब है कि मामला सच में हाथ से निकल रहा है। तो आखिर ये सब शुरू कैसे हुआ? चलिए देखते हैं कि ये आउटब्रेक कितनी तेजी से फैला है। यहाँ सबसे ज्यादा टेंशन वाली बात इसकी रफ्तार है। 5 मई को WHO को पहला अलर्ट मिलता है और सिर्फ कुछ ही दिनों के अंदर 4 हेल्थ वर्कर्स की मौत हो जाती है। अब सोचिए, जब इलाज करने वाले डॉक्टर्स और नर्सेज खुद इतनी तेजी से बीमार पड़ने लगे तो ये एक क्लियर सिग्नल होता है कि ये वायरस डायरेक्ट कॉन्टैक्ट से फैलता है और बहुत खतरनाक है। 15 मई आते आते 8 लैब सैंपल्स पॉजिटिव आ गए और DRC ने अपना 17वां आउटब्रेक डिक्लेयर कर दिया। अगले ही दिन युगांडा ने भी कंपाला में 2 केसेस कंफर्म कर दिए। मतलब वायरस पहले ही अपने स्प्रेड में हमसे कई कदम आगे निकल चुका था। अब एक सवाल जरूर उठता है कि क्या हमने पहले इबोला जैसी बीमारियों का सामना नहीं किया है? यहीं पर सबसे बड़ा ब्लाइंड स्पॉट है जिसे समझना बहुत जरूरी है। एक्चुअली ये बुंडीबुजो वायरस इबोला फैमिली की एक बहुत दुर्लभ और जानलेवा प्रजाति है। इसे पहली बार 2007 में युगांडा में खोजा गया था। पर असली प्रॉब्लम क्या है? इसके जो पिछले आउटब्रेक्स थे वो इतने छोटे थे कि किसी भी फार्मास्यूटिकल कंपनी ने इसके खिलाफ कोई स्पेसिफिक वैक्सीन या इलाज बनाया ही नहीं। मतलब लिटरली इस स्ट्रेन से लड़ने के लिए डायरेक्ट कोई टूल ही अवेलेबल नहीं है। इसको थोड़ा और क्लियर करने के लिए कंपेयर करते हैं। अगर 2014 से 2016 के बीच वाले जायरस स्ट्रेन का आउटब्रेक याद करें तो उसके खिलाफ आज 2 अप्रूव्ड वैक्सीन्स और 2 एंटीबॉडी ट्रीटमेंट्स मौजूद हैं। हमारी मेडिकल रेडीनेस वहां एकदम सॉलिड है। लेकिन उसके बिल्कुल ऑपोजिट इस बुंडीबुगियो स्ट्रेन के लिए 0 वैक्सीन्स, 0 एंटीबॉडी ट्रीटमेंट्स। जब सामने इतना खतरनाक वायरस हो और इससे लड़ने का कोई टारगेटेड आर्सेनल ही ना हो तो सिचुएशन सच में काफी डरावनी हो जाती है। चलिए अब थोड़ा नंबर्स पर नजर डालते हैं ताकि इस इमरजेंसी का असल स्केल समझ में आ सके। सिर्फ डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो यानी DRC में ही सस्पेक्टेड केसेस की संख्या तेजी से बढ़कर 750 के पार चली गई है। ये कोई छोटा नंबर नहीं है। ये साफ दिखाता है कि वायरस का फैलाव कितना एग्रेसिव हो चुका है। और अगर हम इन नंबर्स के पीछे की ह्यूमन कॉस्ट को देखें तो DRC में अब तक 176 डेथ्स हो चुकी हैं। कंपाला जैसे क्राउडेड शहर में 7 केसेस मिल चुके हैं। एक अमेरिकन डॉक्टर पीटर स्टैफर्ड जो वहां न्यांगकुंडे हॉस्पिटल में मरीजों का इलाज कर रहे थे, उन्हें संक्रमित होने के बाद एयरलिफ्ट करके बर्लिन के एक हाई सिक्योरिटी यूनिट में ले जाना पड़ा। हालात बेहद नाजुक हैं। तो इस वायरस को रोकना इतना मुश्किल क्यों हो रहा है? जमीनी हकीकत दोस्तों काफी ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड है। DRC का ईस्टर्न हिस्सा और इतूरी प्रोविंस कई चुनौतियों से जूझ रहा है। वहाँ एक्टिव आर्म्ड कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है, यानी लगातार वायलेंस और सिक्योरिटी थ्रेट्स हैं। सड़कें या तो खतरनाक हैं या फिर हैं ही नहीं। उसके ऊपर से लोकल लोगों में बाहरी हेल्थ अथॉरिटीज़ के खिलाफ एक गहरा अविश्वास है। टेंशन इतनी ज़्यादा है कि हाल ही में जब कुछ हेल्थ वर्कर्स ने ट्रेडिशनल बरियल प्रैक्टिसेस में इंटरफेयर करने की कोशिश की तो वहाँ के नाराज़ लोगों ने एक इबोला ट्रीटमेंट सेंटर को ही आग लगा दी। हर एक फैक्टर इस क्राइसिस को कंट्रोल करने की चुनौती को 10 टाइम्स बढ़ा देता है। और ये वायरस फैल कैसे रहा है? इसे ऐसे समझिए। स्टेप 1, एक एकदम दूर दराज वाले माइनिंग गांव में इन्फेक्शन स्टार्ट होता है। स्टेप 2, वहाँ के मजदूर लगातार ट्रैवल करते हैं। और स्टेप 3, ये संक्रमित लोग बूनिया या गोमा जैसे बड़े शहरों में पहुंच जाते हैं। मजदूरों का ये कांस्टेंट आना जाना ना एक डायरेक्ट पाइपलाइन बना देता है। एक ऐसी पाइपलाइन जिससे वायरस घने जंगलों से निकलकर कुछ ही दिनों में हेवीली पॉपुलेटेड शहरों तक पहुंच जाता है। हालांकि ऐसी भयावह स्थिति के बावजूद दुनिया चुप नहीं बैठी है। ग्राउंड पर कोशिशें पूरे जोरों पर हैं। WHO और US CDC की इमरजेंसी टीम्स तुरंत डिप्लॉय कर दी गई हैं। डॉक्टर्स विदाउट बॉर्डर्स वहां अपने फील्ड क्लिनिक्स चला रहे हैं डे एंड नाइट।
अकेले इतूरी में ही 1000 से ज्यादा कॉन्टैक्ट्स को ट्रैक किया गया है। और सबसे जरूरी बात, क्योंकि इसकी कोई स्पेसिफिक वैक्सीन नहीं है, तो एग्जिस्टिंग वैक्सीन्स को इमरजेंसी यूज प्रोटोकॉल्स के तहत अडैप्ट करने के लिए फास्ट ट्रैक एक्सपेरिमेंटल ट्रायल शुरू हो गए हैं। गोल यह है कि एक रिंग वैक्सीनेशन बैरियर बनाया जा सके। सच कहूं तो हर दिशा से कोशिश की जा रही है इस तूफान को थामने की। लेकिन इन सारी कोशिशों के बीच सच्चाई काफी कड़वी है। ये मुद्दा अब सिर्फ एक रीजन तक लिमिटेड नहीं रहने वाला। WHO डायरेक्टर जनरल ने बिल्कुल स्पष्ट शब्दों में वार्निंग दी है कि हमें आशंका है कि ये नंबर्स अभी और बढ़ेंगे। देखिए, दुनिया के सबसे बड़े हेल्थ ऑफिशियल का इतनी ईमानदारी से ये बोलना अपने आप में दिखाता है कि ये सिचुएशन कितनी सीरियस है। ये कोई फॉल्स होप नहीं दे रहे, बल्कि ग्राउंड रियलिटी बता रहे हैं। और ग्राउंड रियलिटी का सबसे बड़ा डर क्या है? इसकी डेथ रेट, जो लगभग 30 से 50% तक है। एक बार सोचिए उन ब्रेव कोंगोलीज डॉक्टर्स और कॉन्टैक्ट ट्रेसर्स के बारे में जो अपना काम पूरी हिम्मत से कर रहे हैं। उनके पास ढाल के नाम पर सिर्फ प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट और आइसोलेशन प्रोटोकॉल्स हैं। बिना किसी कंफर्म्ड इलाज के वो लिटरली अपनी जान दांव पर लगा रहे हैं। और सिर्फ ग्राउंड जीरो ही क्यों, खतरा तो हाई रिस्क अर्बन सेंटर्स के लिए भी उतना ही बड़ा है। जैसे गोमा, जहां 10 लाख से ज्यादा लोग रहते हैं और एक इंटरनेशनल एयरपोर्ट भी है। या फिर कंपाला, 30 लाख लोगों का शहर जहां केसेस ऑलरेडी कंफर्म हो चुके हैं। इसके अलावा आसपास के 10 देशों में स्प्रेड का भारी रिस्क बना हुआ है। आज के टाइम में जब ट्रैवल इतना आसान हो, तो एक इन्फेक्टेड पर्सन किसी मेजर ट्रांजिट हब से निकलकर कुछ ही घंटों में किसी दूसरे कॉन्टिनेंट में पहुंच सकता है। जो आखिर में हमें सबसे बड़े सवाल पर ले आता है, क्या दुनिया ऐसे आउटब्रेक्स को ग्लोबल क्राइसिस बनने से पहले रोकने के लिए काफी कुछ कर रही है? आज जो DRC के उन पूर्वी जंगलों में हो रहा है, वो सिर्फ वहां की प्रॉब्लम नहीं है, वो हम सबकी दुनिया की सुरक्षा का मुद्दा है। ये क्राइसिस क्लियरली हमें सोचने पर मजबूर करता है कि हमारी तैयारी आखिर कितनी मजबूत है। इस पूरे सिचुएशन को ध्यान में रखते हुए इस सवाल पर जरूर विचार कीजिएगा।